हेलो दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आपका एक न्यू ब्लॉग में। अभी हम निकले हैं दुबई के रास्ते में। ये दुबई हाईवे है और हमारे लेम्बोर्गिनी बोलना भी नहीं आ रहा है। ये देखो, ये लोग एक्चुअली वीडियो शूट कर रहे हैं। ये हैं और वो ये वाली कार में कुछ लोग बैठे हैं और वीडियो शूटिंग कर रहे हैं और हम भी इनको पीछे से शूट कर रहे हैं। उनको पता नहीं है, उनके साथ साथ हमारा भी एंजॉय हो रहा है। देखो कैसे भगा रहे हैं। और ये हैं जो वीडियो शूट हो रहे हैं, इसमें दो लोग बैठे हैं, दो देवी जी हैं